बसमिल्ल वाहिम नाजरीन असलम आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे एक औरत का काबरतनाक वाक्य वीडियो को शुरू करने से पहले हमारे चैनल इस्लामिक हिस्ट्री ऑफिशियल को लाइक और सब्सक्राइब कर लामा इबन जुजी अपनी किताब में लिखते हैं इबन नजी ने एक बार दोस्त का वाक़ बयान किया है कि एक रात मैंने खौब में देखा मेरे घर के करीब जो कबरकस्तान है इस कबरकस्तान के मुर्दे अपनी अपनी कबरों से निकल रहे हैं और एक जगह इकट्ठे हो रहे हैं हत्ता के तमाम अहले कबूर एक जगह इकट्ठे हो रहे हैं इन्होंने गिराविजारी शुरू कर दी और गिर गिरा कर दरबार इलाही में दुआ करते हैं या अल्लाह तू फला औरत जो सुबह मर गई है वो हमारे कब्रिस्तान में दफन ना लाहे इससे बचा ले गिरा वजारी सुनकर मैंने एक मुर्दे से पूछा माजरा क्या है तुम क्यों ये दुआ मांग रहे हो इसने बताया जो औरत आज मरी है ये जहनवी है अगर ये हमारे कब्रकस्तान में दफन कर दी गई तो हमें इसका अजाब देखने में तकलीफ होगी इसलिए हम गिरा वजारी कर रहे हैं और गिर गिरा कर दुआ मांग रहे हैं ये सुनकर मैं बेदार हो गया और सख्त परेशानी में मुब्तला हो गया उबा हुई कब्रस्तान की तरफ निकला और देखा के बोरे कन कबर को खोद चुके हैं मैंने इनसे पूछा ये किस के लिए बनाई गई है इन्होंने बताया एक मालदार ताजिर की बीवी फौत हो गई है ये कबर उसके लिए खुलवाई गई है मैंने इनको रात वाला मंजर बता दिया और उनने वाक्या सुनकर कब्र कबर खोदना बंद कर दी अब मैं इंतजार करने लगा क्या होता है थोड़ी देर कबर हो गुजरी तो चंद आदमी आए और गोरकून से पूछा उन्होंने जवाबन कहा यहां कबर नहीं बन सकती के नीचे कीचड़ है वो आदमी ये सुनकर दूसरे ढेर पर चले गए ना के वहाँ भी ख्वाब वाली बात पहुँच चुकी थी इसलिए इन्होंने भी कब्र खोदने से इनकार कर दिया फिर वहाँ से वो आदमी किसी दूसरे कब्रस्तान में गए और वहाँ कब्र बनवाई फिर वहाँ बयान करते हैं कि मैं जनाजे की आमद का इंतजार करने लगा फिर अचानक शोर उठा के जनाजा आ रहा है मैं भी जनाजे के साथ हो गया जनाजे के साथ एक जम गफील था मैंने जनाजे के पीछे एक खूब नौजवान को देखा मेरे पर मुझे बताया कि इस औरत का बेटा हूँ इससे और इसके बाप से तहजीब की जा रही थी जब मैय को दफन कर दिया गया तो मैं इन दोनों के करीब गया और कहा मैंने रात एक ख्वाब देखा है अगर इजाज़त हो तो बयान कर सुनकर बाप ने यानी बनने वाली के खामन ने कहा मुझे ख्वाब सुनना जरूरत नहीं लेकिन लड़के ने कहा मुझे मैंने इसे अकेले में ले गया और ख्वाब बयान कर दिया फिर इससे कहा तुझे चाहिए कि तू इस बात की तफ्सी और वजह मालूम करे क्यों अपर वालों ने गिर गिरा कर दुआ की है इस नौजवान ने कहा और तो मुझे कुछ मालूम नहीं अगर इतना जानता हूँ कि मेरी माँ शराब नोशी करती थी और गाने सुनती थी दिगर औरतों पर बहुतान लगाया करती थी मगर ये अफाल इतने तमकीन नहीं के यहाँ तक बात पहुँच जाए के मुर्दे भी ये दुआ करें कि ये हम में दफन ना हो फिर वो नौजवान मजीद कहने लगा के हाँ हमारे घर एक बूढ़ी औरत है जिसकी उम्र निन्यानवे साल की है वो मेरी माँ की दाया और खिदमतगार थी अगर आप चाहें तो चले चल कर इससे पूछ लेते हैं शायद वो मेरी माँ का किरदार जानती हो फिर हम दोनों ने इस नौजवान के घर गए नौजवान ने मुझे एक बाल खतून से मिलवाया इस नौजवान ने बुढ़िया को मेरी तरफ मतवजो किया मैंने ख्वाब बयान करके पूछा ए माँ क्या तेरे पास कुछ मालूमात है मैं सुनकर बुढ़िया कहने लगी मैं अल्लाह से दुआ करती हूँ कि वो इसे बशक दे वो औरत बहुत ज्यादा बदकार थी इस पर नौजवान ने बुढ़िया से पूछा क्या मेरी माँ शराब नोशी गाना सुनने और औरतों पर भोगतान लगाने के सिवा और भी किसी में मुब्तला थी बुढ़िया ने कहा बेटा अगर तू बुरा ना माने तो मैं तुझको बता देती हूँ ना कि इस आदमी ने जो ख्वाब बयान किया है ये तेरी माँ के गुनाहों के सामने मामूली है ये सुनकर नौजवान ने कहा मैं चाहता हूँ कि तो आप हमें बताएं ताकि हम ऐसे किरदार से बच जाएं और इबरत हासिल करें यह सुनकर बुढ़िया होने लगी और कहने लगी खुदा अल्लाह ताला जानता है मैं कई साल से तोबा कर चुकी हूँ और मुझे उम्मीद थी कि तेरी माँ भी तोबा कर लेगी मगर इसने तोबा ना की तुम्हें तीन कारनामे तेरी माँ के सुनाती हूँ तो इस बुढ़िया ने इस औरत के लड़के को मुखातब करके कहा तेरी माँ बहुत बदकार थी हर दिन दोनों इसके घर आते थे इससे वो अपनी ख्वाहिश पूरी करती थी और तेरा पाप बाजार में काम करता था फिर तू जब जवानी को पहुंचा तो निहायत हसीन व जमील हो चुका था मैं देखा करती थी कि तेरी माँ तेरी तरफ शोहियात की नजर से देखा करती थी अत्ता के एक दिन तेरी माँ ने मुझसे कह दिया कि मैं अपने बेटे पर रिफ्ता हो गई हूँ लिहाजा किसी तरीके से इसको मेरी तरफ रगब कर मैंने ये बात सुनकर तेरी माँ से कहा बेटी यहाँ तक क्यों जाती है मेरे लिए और बहुत सारे नौजवान हैं, जिनसे तू अपनी ख्वाहिशात पूरी कर सकती है लिहाजा बेटी तो अल्लाह ताला से डर और इस इरादे से बाज आ जा। तो तेरी मां कहती थी मुझे इसके सिवा सबर नहीं तो मैंने तेरी माँ से पूछा तू इस मकसद में कैसे कामयाब हो सकती है अला ना के बेटा भी अपना उमरी को है वो तो खामा ख्वाहा बदनाम होगी लिहाजा खुदा के लिए इस इरादे से बाज आ जा तो तेरी माँ ने मुझसे कहा ऐ माँ तू मेरी मदद करे तो मैं कामयाब हो सकती हूँ मैंने पूछा क्या हल किया जाए तो तेरी माँ ने कहा कि फला गली के मकान में एक अर्जी नोस है वो रुके खत लिख कर मर्दों को औरतों से मिलाप कराता है और उजरात लेता है तो इसको तो कहे कि वो मेरे बेटे को तहरीर लिखे और नाम लिए बगैर कहे कि एक दो शेज़ तुझ से इश्क की हद तक मोहब्बत करती है वो तुझसे फला जगह फला वक्त मिलाप चाहती है बूढ़ी औरत ने कहा कि मैंने ऐसा ही किया और जब तुझे मैंने वो खत दिया तो तू भी फरेबता हो गया तूने लिख दिया कि मुझे मंजूर है फला वक्त में आ जाऊँगा तो मैंने तेरी माँ को वो खत ला कर दे दिया तेरी माँ ने जवाब में पढ़कर माँ तुम मेरे बेटे से कहो कि फला वक्त फला जगह आ जाए और तू फला खाना अच्छी तरह तैयार कर और इसमें फल और खुशबू वगैरह का इंतजाम भी कर तुम मेरे बेटे को यह भी कह के जिस औरत ने तुझे बुलवाया है वो अभी दो शेज है और रोशनी पसंद नहीं करती बल्कि ये काम अंधेरे में बेहतर है ताकि तुम्हारे वालदेन को तुम पर शक न गुजरे फिर मैं तेरे पास आई थी तो तूने ये बात मान ली और रात का वक्त मुकरर हुआ फिर मैंने तेरा जवाब तेरी माँ को पहुँचाया इसने बेहतरीन कपड़े पहने उम्दा और खुशबू लगाई और वो इस बाल खाना में पहुँच गई और फिर तू भी पहुँच गया फिर तू वही सो गया तो मैंने सुबह के वक्त आकर तुझे जगाया फिर चंद दिनों के बाद तेरी माँ ने मुझसे ये कहा कि ऐ माँ मैं अपने बेटे से हमला हो गई हूँ अब मैं क्या करूँ तो मैंने कहा मुझे कुछ समझ नहीं आ रही कि तू क्या कर किन तेरी माँ किसी हुलिए बहाने से तुझसे अपनी ख्वाहिश करती रही अलाना के विलादत का वक्त करीब आ गया तो तेरी माँ ने तेरे बाप से कहे कि मैं बीमार हूँ मैं चाहती हूँ कि कुछ दिन अपनी माँ के पास रह इजाजत दे दी फिर मैं और तेरी माँ तेरे नानी के घर चले गए वहाँ हमने एक कमरे में रियायत रख ली और जब विलादत का वक्त आया तो मैं एक दाई को बुला कर लगा तेरी माँ के यहाँ एक बच्चा पैदा हुआ जिसे तेरी माँ ने मार दिया और फिर हमने वो बच्चा दफन कर दिया भी कुछ दिन ही गुजरे थे कि तेरी माँ ने मुझसे कहा अब फिर मैं अपने बेटे से पूरी करना चाहती हूँ तो हो चुका तेरे लिए काफी नहीं तो तेरी माँ ने कहा मुझे सब्र नहीं है और फिर इसी तरह ये सिलसिला शुरू हो गया फिर जब वो बुढ़िया दूसरा वाक्य सुनाने लगी तो इस औरत के बेटे ने यह कह कर बात खत्म कर दी अः माँ बस कर इतना ही काफी है अल्लाह तला मेरी माँ पर लानत करे और साथ तुझ पर भी लानत करे ये कहकर वो उठ खड़ा हुआ और मैं भी इसके साथ उठकर आ गया काश के वो बुढ़िया दूसरे दो वाकयात भी सुना देती इस वाकये से हमें यह सबक मिलता है कि अंदाज़ा कीजिए जब इंसान की शर्म हया खत्म हो जाए वो किस कदर पुष्टि में चला जाता है हमें चाहिए कि इस वाकये से सबक हासिल करें और अल्लाह ताला से पनाह मांगे अल्लाह ताला हमारी हिफाजत फरमाए आमीन या रबुल ये है आज की हमारी वीडियो हमारे चैनल इस्लामिक हिस्ट्री ऑफिशियल को लाइक और सब्सक्राइब कर